कि जिस जगह भी जाती हूँ एक अंधेरा सा दिखाई देता है। भ्रष्टाचार से भरा हर इंसान दिखाई देता है। सरकारी शासन में गुंडा राज दिखाई देता है। अरे आज गरीब हर जगह लाचार दिखाई देता है कि जिस जगह भी जाती हूँ एक अंधेरा सा दिखाई देता है। नमस्कार दोस्तों, मैं सपना सैनी आज आपके सामने हाजिर हुई हूँ अपनी लिखी एक कविता लेकर, जिसका शीर्षक है एक अंधेरा सा। कि जिस जगह भी जाती हूँ एक अंधेरा सा दिखाई देता है। कि जिस जगह भी जाती हूँ एक अंधेरा सा दिखाई देता है। चांदनी में नहाया वो चांद भी मुझे दागदार दिखाई देता है। कि चांदनी में नहाया वो चांद भी मुझे दागदार दिखाई देता है। भ्रष्टाचार से भरा हर इंसान दिखाई देता है। भ्रष्टाचार से भरा हर इंसान दिखाई देता है। तो छोटे छोटे बच्चों में नैतिक पतन दिखाई देता है। कि जिस जगह भी जाती हूँ एक अंधेरा सा दिखाई देता है। कि जिस जगह भी जाती हूँ एक अंधेरा सा दिखाई देता है। सरकारी शासन में गुंडा राज दिखाई देता है। सरकारी शासन में गुंडा राज दिखाई देता है। अरे आज गरीब हर जगह लाचार दिखाई देता है। कि जिस जगह भी जाती हूँ एक अंधेरा सा दिखाई देता है। क्यों जिस जगह भी जाती हूँ एक अंधेरा सा दिखाई देता है। सड़कों पर मुझे हैवानियत नाचते दिखाई देती है। अरे सड़कों पर मुझे हैवानियत नाचते दिखाई देती है। तो कहीं किसी नुक्कड़ पर लादेन दिखाई देता है। कि जिस जगह भी जाती हूँ एक अंधेरा सा दिखाई देता है। कि जिस जगह भी जाती हूँ एक अंधेरा सा दिखाई देता है। नारी की अस्मिता, आज नारी की अस्मिता मुझे लुटती दिखाई देती है। जी हाँ, नारी की अस्मिता मुझे लुटती दिखाई देती है। तो कहीं नन्ही कली का गर्भ में दम घुटता दिखाई देता है। तो कहीं नन्ही कली का गर्भ में दम घुटता दिखाई देता है। कि जिस जगह भी जाती हूँ एक अंधेरा सा दिखाई देता है। कि जिस जगह भी जाती हूँ एक अंधेरा सा दिखाई देता है। आज नोटों की गड्डियों पर ईमान बिकता दिखाई देता है। आज नोटों की गड्डियों पर ईमान बिकता दिखाई देता है। तो कहीं दहेज की खातिर कोई मकान बिकता दिखाई देता है। कि जिस जगह भी जाती हूँ मैं एक अंधेरा सा दिखाई देता है। कि जिस जगह भी जाती हूँ मैं एक अंधेरा सा दिखाई देता है। आज मजहब के नाम पर इंसान लड़ता दिखाई देता है। आज मजहब के नाम पर इंसान लड़ता दिखाई देता है। भारत माँ का आंचल मुझे तार तार दिखाई देता है। कि जिस जगह भी जाती हूँ एक अंधेरा सा दिखाई देता है। कि जिस जगह भी जाती हूँ एक अंधेरा सा दिखाई देता है। इंसान का जानवर पर अत्याचार दिखाई देता है। आज इंसान का जानवर पर अत्याचार दिखाई देता है। तो कहीं कोई बेजुबान बिना कसूर मरता दिखाई देता है। तो कहीं कोई बेजुबान बिना कसूर मरता दिखाई देता है। मैं जिस जगह भी जाती हूँ एक अंधेरा सा दिखाई देता है। मैं जिस जगह भी जाती हूँ एक अंधेरा सा दिखाई देता है। ये इंसान जो प्रकृति को अपने अधीन समझता था। ये इंसान जो प्रकृति को अपने अधीन समझता था, आज वही प्रकृति के आगे निस्तो नाबूद दिखाई देता है। मैं जिस जगह भी जाती हूँ एक अंधेरा सा दिखाई देता है। मैं जिस जगह भी जाती हूँ एक अंधेरा सा दिखाई देता है। इस लोगों से भरी दुनिया में, गौर फरमाइएगा, इस लोगों से भरी दुनिया में इंसान अकेला दिखाई देता है। इस लोगों से भरी दुनिया में इंसान अकेला दिखाई देता है। तो कहीं आत्महत्या, कहीं खुदकुशी का खेल दिखाई देता है। कि जिस जगह भी जाती हूँ एक अंधेरा सा दिखाई देता है। मैं जिस जगह भी जाती हूँ एक अंधेरा सा दिखाई देता है। अरे चांदनी में नहाया वो चांद भी मुझे दागदार दिखाई देता है। कि जिस जगह भी जाती हूँ एक अंधेरा सा दिखाई देता है।